हाय दोस्तों, जो जायगा स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हो ये कोई ऐसा वैसा जायगा नहीं है। यह है एशिया की सबसे बड़ी नमक की खेत और यह है राजस्थान की जयपुर शहर से करीब 80 किलोमीटर दूर। और यहाँ पे घूमने के लिए आपको बहुत ही अच्छा व्यू मिल जाएगी और यहाँ बहुत सारे रेस्टोरेंट और कैफ़े बने हुए हैं। आप 2-3 दिन रुक के ये जगह के आनंद ले सकते हो। और इस जगह को घुमाने के लिए यहाँ टॉय ट्रेन भी है जो आपको पूरे नमक की खेत की दर्शन कराएंगे। तो कौन कौन यहाँ आना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।